चाइना में मछली पकड़ने के 3 सबसे खतरनाक तरीके। सबसे पहला, हांगजू बे में रहने वाले लोग नदी के तेज बहते हुए पानी के आगे आगे दौड़कर मछलियों को पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर कोई इंसान पानी की लहरों की चपेट में आ जाए तो डूबकर उसकी जान भी जा सकती है। दरअसल ये इस तरह मछलियां इसलिए पकड़ते हैं क्योंकि जब नदी का जल स्तर बढ़ता है तो बड़ी मछलियां भी किनारे की तरफ बहकर आती है। दूसरा है नेट फिशिंग। इसमें मछुआरे एक बड़े से जाल का इस्तेमाल करते हैं जिसको फेंकने पर ये काफी सुंदर नजर आता है। इस जाल से एक बार में हजारों मछलियां पकड़ लेते हैं, लेकिन इस भारी भरकम जाल को फेंकने की एक सही टेक्निक होती है, नहीं तो आप भी जाल के साथ नदी में जाकर गिरोगे। वहीं ये देखिए दोस्तों, चाइना के लोग नदी के बहते हुए पानी के आगे कुछ इस तरह लकड़ी के जाल लगा देते हैं जिससे पानी तो निकल जाता है लेकिन मछलियां इसके अंदर ही फंसी रह जाती है।